जमीन कांप उठती है। गोकू सुपर सायन ब्लू में लाइटनिंग जैसा डैश करता है, सीधा गट पंच प्लस स्पिनिंग किक। इताची हल्की मुस्कान के साथ शारिंगान से डॉज, एल्बो स्ट्राइक और चक्रा लोडेड नी गोकू के रिब्स पर। गोकू पलट के पावर स्लैम प्लस रैपिड पंचेस, हवा फट जाती है। इताची तुरंत अमातेरासु छोड़ता है, काली आग चारों तरफ। गोकू इंस्टेंट ट्रांसमिशन से बचकर उल्ट्रा इंस्टिंक्ट ग्लो में आ जाता है। फाइनल क्लैश, इताची का सुसानो ब्लेड वर्सेस गोकू का फुल पावर कामेहामेहा। एक्सप्लोजन के बाद धूल छाती है, विनर गोकू। रॉ पावर और स्पीड के आगे गेंजुत्सु भी टूट जाता है। लाइक एंड सब्सक्राइब फॉर पार्ट 2।